स्वागत है हमारे चैनल में एपी ब्लॉग में। और आज हम कोई ब्लॉगिंग नहीं करने वाले। आज हम बात करेंगे केरल के ऊपर जो वहाँ पे बाढ़ आई है उसके बारे में। और वहाँ पे बहुत ही लोगों को जान मान का नुकसान हुआ है, ज़्यादा लोग वहाँ पे मारे गए हैं। और केरल में कम से कम संपत्ति का नुकसान 20,000 करोड़ रुपए का लगभग हुआ है। इतना 350 तो सिर्फ हमें एक आंकड़ों के मतलब कि न्यूज़पेपर में या हमारे न्यूज़ चैनलों से पता चल रहा है। पता नहीं कितने लोग मारे गए होंगे और कितनी तबाही वहाँ पर हुई होगी, इसका हम अंदाज़ा भी नहीं ला सकते। वहाँ मेरा एक दोस्त था, उससे मैंने कुछ वीडियो ली हैं वहाँ की। और मुझे लगता था कि वहाँ की भी एक मतलब वीडियो पोस्ट करनी चाहिए और आप लोगों तक ये शेयर करना चाहिए। मुझे हमारे थ्रू किसी की हेल्प हो जाए तो बहुत अच्छी बात है। आप लोग इस वीडियो को देख के कुछ डोनेट करें या डोनेशन दें तो हमें भी अच्छा लगेगा और उन लोगों को भी अच्छा लगेगा। हम ब्लॉगिंग तो करते ही, हर चीज़ तो बनाते हैं, ये चीज़ भी ज़रूरी है। हम लोगों से जितना हो सकता था हमने भी डोनेट किया है, क्योंकि मैंने पहले भी अपने वीडियो में कहा था कि हमारे थोड़े से हेल्प करने से हमारा कुछ नहीं जाता। हम लोग थोड़ा सा हेल्प करेंगे तो शायद किसी का पेट भर जाए और किसी का थोड़ा बहुत घर बच जाए। तो हमारे थोड़े से डोनेट करने से कुछ नहीं आता। जब हमारे पड़ोस में कुछ भी होता है तो हम लोग बिना पर्पस के कि वहाँ पे क्या हुआ है उसकी प्रॉब्लम को देखने के लिए, उसको सुलझाने के लिए हम तुरंत वहाँ पे चले जाते हैं। लेकिन अभी हमारे पड़ोसी राज्य में कुछ हो रहा है और हम लोगों के पास ये वीडियो अभी दिखाने वाला हूँ जो वहाँ से मुझे मिली हैं। वहाँ पे जो पानी का स्तर है माना कि थोड़ा कम हुआ है, लेकिन अभी उसकी वजह से जो बीमारियाँ फैल रही हैं जैसे कि रेड फीवर अभी उनको हो रहा है, इनके लिए दवाइयाँ, अभी जो घर वो दोबारा बसाने की कोशिश कर रहे हैं उनके लिए रहने सहने का बंदोबस्त, ये सब हमें डोनेट करना पड़ेगा, डोनेशन करना पड़ेगा। हमारे अगर 500 रुपये से भी या 100 रुपये से भी उन लोगों का भला होता है तो हमारा कुछ नहीं जाएगा। हम आज उनके लिए सपोर्ट करेंगे तो लोग हमारे लिए भी सपोर्ट करेंगे, क्योंकि दोस्तों बूंद बूंद से ही घड़ा बढ़ता है। डेफिनेटली अगर हम थोड़ा थोड़ा भी उन लोगों को सपोर्ट कर देंगे तो उन लोगों का घर बच जाएगा, वो लोग अपने घर को दोबारा बना सकेंगे, उन लोगों को कुछ खाने को मिल जाएगा ठीक से। मैं आप
तो आप उन लोगों को देख के, हमें तो खुद ऐसा फील हो रहा था कि यार वीडियो देखे कि यार ये सब क्या हो गया, हम लोग इतने दुख में पड़ गए कि यार वहाँ इतना बाढ़ आया हुआ है। तो उन लोगों के ऊपर जो बीत रही है वो लोग तो खैर हमसे ज़्यादा वही समझ सकते होंगे। वही कहते हैं जिस पे बीते वही जाने। तो बस इतना ही कहना है, जितने भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं, मेरे हिसाब से इसे इतना हो सके उतना शेयर करें ताकि ये आगे बढ़े। आप जिसके थ्रू चाहे आप डोनेट कर सकते हैं, पेटीएम के थ्रू कर दें, नेट बैंकिंग आप ओपन करते तब कर दें। हमसे जितना हुआ है हमने भी किया है और उन्होंने भी किया है, तो हमारी रिक्वेस्ट है आप भी करें और उनको इस प्रॉब्लम को, जितनी वो प्रॉब्लम फेस कर चुके हैं, उन्हें बाहर उभारने की कोशिश करें अपने माध्यम से। तो हम लोग बस इतना ही आप लोगों से ये कहना चाहेंगे कि जितना हो सके इस वीडियो को शेयर करें और हेल्प टू केरला, उन लोगों की शायद इससे कुछ मदद हो सके, कुछ लोगों के ये समझ में आए कि हाँ हमें उनके लिए कुछ डोनेट करना चाहिए। इसी के साथ हम लोग इस वीडियो को एंड करते हैं। आपको करते हैं बाय। बाय। नमस्कार।